Hello everyone, welcome back to the channel again. Hope you guys are doing well. So let us get started today's video. Fact number 1. Guys, आप जब भी कोई नया प्रोडक्ट खासकर इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स खरीदते होंगे तो आपको उनके साथ में गारंटी या वारंटी तो ज़रूर मिलती ही होगी, कुछ सस्ते और घटिया चाइनीज़ प्रोडक्ट को छोड़ करके। लेकिन क्या आपको इस गारंटी और वारंटी के बीच का डिफरेंस पता है? चलिए मैं आपको बता देता हूँ। गारंटी, देखिए, अगर आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट खरीदा है जिसमें गारंटी मिली है तो उसकी गारंटी टाइम ड्यूरेशन के अंदर जितने समय के लिए भी उसकी गारंटी हो, जैसे 6 महीना, 2 महीना, 1 साल, 2 साल, उसके अंदर अगर वो प्रोडक्ट ख़राब होता है तो आप उसे दुकानदार के पास ले जाएंगे तो वो आपको उसके जगह में नया प्रोडक्ट देगा। जैसे कि गारंटी का एग्जांपल LED लाइट बल्ब है। अब बात करते हैं वारंटी की। देखिए, अगर आपने कोई ऐसा प्रोडक्ट परचेज़ किया जिसमें आपको वारंटी मिली है, जैसे 2 महीना, 6 महीना, 4 महीना, तो उस टाइम ड्यूरेशन के अंदर अगर प्रोडक्ट में कुछ खराबी आती है तो दुकानदार के पास उस प्रोडक्ट को ले जाने पर वो उस प्रोडक्ट को लेगा और उसे ठीक करके आपको वापस कर देगा। इसमें आपको नया प्रोडक्ट नहीं मिलेगा। इसके एग्जांपल में हम मोटर बाइक को ले सकते हैं। फैक्ट नंबर 2, दोस्तों, स्मार्टफोन। आज के समय में मोस्ट ऑफ द पीपल्स के पास स्मार्टफोन तो ज़रूर ही होंगे। तो चलिए मैं इन्हीं स्मार्टफोन से जुड़े एक चौंका देने वाले फैक्ट को आपको बताता हूँ। दोस्तों, अब जब भी नया स्मार्टफोन परचेज करने जाते होंगे तो आप ये बात तो ज़रूर ही सोचते होंगे कि कौन से कंपनी का स्मार्टफोन लिया जाए, कौन से कंपनी का स्मार्टफोन बेटर होगा, ओप्पो का ले, रियलमी का ले, वीवो का ले या फिर वन प्लस का ले। तो मैं आपको बता दूं कि ये चारों कंपनियां अलग अलग नहीं है, इसको एक ही कंपनी के द्वारा ओन किया जाता है जिसका नाम है BBK। ये प्रेजेंट टाइम में वर्ल्ड में सेकंड लार्जेस्ट स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, जिसने सैमसंग और एप्पल जैसे कंपनी की बैंड बजा के रख दी है। ये मिड रेंज प्राइस में इतने अच्छे स्पेक्स के साथ में स्मार्टफोन लॉन्च करते हैं कि लोगों का ध्यान इनकी तरफ तेज़ी से बढ़ा है। यही कारण है कि आज सेकंड नंबर में सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट स्मार्टफोन कंपनी है। हालांकि इनके CEO अलग है, ब्रांड एम्बेसडर अलग है, मार्केट स्ट्रेटजी अलग है, लेकिन ऑनर सिर्फ एक ही है जिसका नाम है डॉन यॉन पिंग। फैक्ट नंबर 3, दोस्तों, आपने एरोप्लेन में सफ़र तो किया ही होगा, और अगर नहीं भी किया होगा तो फिल्मों में और वेब सीरीज़ में जब एरोप्लेन को देखा होगा तो उसमें एक चीज़ नोटिस की होगी कि उसमें सिर्फ फीमेल स्टाफ ही होती है। ये सिर्फ फीमेल स्टाफ ही क्यों होती है, मेन स्टाफ क्यों नहीं होता? चलिए मैं आपको बताता हूँ। इसका रीज़न ये है कि जो एरोप्लेन्स है उसको एक एयरपोर्ट से दूसरे एयरपोर्ट जाने में कितना फ्यूल लगेगा ये उसके वेट पर डिपेंड करता है, और एक फीमेल का वेट एक मैन के वेट से कहीं कम होता है। यही कारण है कि जो फीमेल स्टाफ को रखा जाता है। अब आप सोच रहे होंगे कि कुछ मैन स्टाफ को रख लेने से वेट इतना क्या बढ़ जाता होगा, लेकिन मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ऐसा करके एरोप्लेन कंपनियों ने पर ईयर 2 से 3 करोड़ रुपए तक के फ्यूल की बचत की है। और दूसरा रीज़न ये है कि जो फीमेल होती है वो कहीं ज़्यादा फ्रेंडली होती है, तो वो जो पैसेंजर्स के साथ में अच्छे से इंटरेक्ट कर पाती हैं। ये भी एक कारण है। फैक्ट नंबर 4, दोस्तों, CCTV। आपने CCTV कैमरास तो ज़रूर देखे ही होंगे। हो सकता है आप में से ज़्यादातर लोगों के घर के बाहर या फिर कंपनियों में या फिर शॉप में CCTV कैमरा लगे हुए हों, लेकिन क्या आपको इस CCTV का फुल फॉर्म पता है? तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। इस CCTV का फुल फॉर्म होता है क्लोज्ड सर्किट टेलीविज़न। थैंक यू गाइस, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट फैक्ट में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।